वो वक्त गुजर गया जब हम हेल्पर थे, सब हमें निकम्मा और आवारा कहते थे। जख्म गहरे थे मगर अंदर ही अंदर सहते थे। जाना छोड़ दिया उस शख्स की गली में जिनकी वजह से हम बदनाम हुए। तुम कुछ नहीं कर पाओगे इसके लिए गांव छोड़कर शहर में कुछ दिन के लिए गुमनाम हुए। ना दिन देखा ना रात, अब ना होती है किसी से मुलाकात। अगर कोई पूछे तो कह देना मोहब्बत सामने खड़ी रही और वो पास से गुजर गए। इश्क की गलियों में आवारा घूमने वाले लौंडे अब कारीगर बन गए।